तो हेलो दोस्तों यार, कैसे हो? आई कि आप सभी अच्छे होंगे। तो भाई एक टॉपिक लेके आया। टॉपिक के अंदर है कि एबीओटी के अंदर साइलेंसर वाला साउंड कभी भी सुना है? चलो नहीं ना। आपके अंदर, आप लोगों के अंदर 99% बंदों को पता नहीं है, मैं गारंटी से बोलता हूँ। तो चलो टेंशन मत लो, मैं आपको बता दूंगा। उससे पहले लाइक और अपने जितने भी फ्रेंड है ना उसको शेयर कर देना। और वीडियो अच्छी लगी तो भाई प्लीज़ एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट कर देना। तो चलो मैं वो वाला क्लिप आप सभी को दिखा देते हैं।